शाम के नाश्ते के लिए मैंने बनाया था मटर नगेट्स, तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। उसके लिए लेना है मुझे थोड़ा-सा, मैंने हरा मटर ले लिया, थोड़ी-सी हरी मिर्ची डाली है और थोड़ा-सा अदरक का टुकड़ा यहाँ पर ऐड कर दिया है। इसे मिक्सर में डालने के बाद मैं यहाँ पर मिक्सर में डाल देती हूँ। उसके बाद थोड़ा धनिया पत्ता ऐड करने के बाद थोड़ी-सी पानी डालकर इसे मिक्सर में मैंने पीस लिया है। दरदरा पीसने के बाद एक कढ़ाई में थोड़ा-सा पानी डाल दिया मैंने। उसके बाद पिसा हुआ मटर इसमें ऐड कर दिया, थोड़ी-सी चिली फ्लेक्स, थोड़ा-सा नमक यहाँ पर ऐड किया है, थोड़ा सूजी इसमें डालकर अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। जब तक इसे मिलाना है जब तक कि आटा की डो की तरह तैयार ना हो जाए। बढ़िया सूज जाने के बाद इस तरह से हाथों से मिक्स करके इसे लम्बा-लम्बा इस तरह से काट लिया चाकू से मैंने। उसके बाद थोड़े से हाथ से गोल करके और यहाँ पर मैंने थोड़ा-सा अरारोट डालकर इसमें थोड़े से मिक्स कर गरम-गरम तेल में फ्राई कर लिया है। एंजॉय कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा।